हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल रेलवे क्लासेस। जैसे कि फ्रेंड्स आप जानते हैं कि अभी हर एक आरआरबी जोन में एलपी एंड टेक्नीशियन का डीवी एंड मेडिकल टेस्ट हो रही है। ठीक है। सो फ्रेंड्स, मैंने एक कैंडिडेट से पूरा एनालिसिस लिया है डीवी आरआरबी बिलासपुर का डीवी एंड मेडिकल का। सो डीवी का मैंने एक वीडियो ऑलरेडी आपका अपलोड कर दिया है। ठीक है। यदि आप उस वीडियो को नहीं देखें तो प्लीज़ जाके देखिए पहले। एंड इस वीडियो में पूरी आरआरबी बिलासपुर का मेडिकल एनालिसिस आपके सामने लाया हूँ। ठीक है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक अच्छे से देखिए एंड आपके मन में जो भी क्वेश्चंस हो, जो भी क्वेरीज हो, आप प्लीज़ मुझे अच्छे से पूछिए। मैं आपके कमेंट सेक्शन को अच्छे से देखूंगा एंड कमेंट्स ज़रूर करूंगा आपका भी। ठीक है, रिप्लाई ज़रूर करूंगा। सो फ्रेंड्स, यदि आप इस चैनल पर नया हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड जो नोटिफिकेशन बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लीजिए, सो दैट मेरे आने वाली वीडियो का अपडेट आपको जल्द से जल्द मिल जाए। ठीक है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो को शेयर करना ना भूले, सो दैट आपके फ्रेंड्स, आपके कलीग्स जो भी है, जिनका भी मेडिकल या डीवी होना है, उनको भी कुछ ना कुछ हेल्प हो। ठीक है। सो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, मेडिकल, जैसे कि आपका मेडिकल मेमो आपका हो गया था प्रीवियस डे। जिस भी दिन आपका हो गया था मेडिकल मेमो, उस दिन वहाँ से आपको बता दिया जाता है कि किस दिन आपका मेडिकल होना है। ठीक है। जिस दिन भी आपका मेडिकल होना है और जिस टाइम में होना है, सो फ्रेंड्स आप उसी टाइम में जल्द से जल्द वहाँ पहुँच जाइए। एंड फ्रेंड्स, मेडिकल स्टार्ट होने से पहले आपको भी पता है कि आपको खाली पेट जाना है। ठीक है। खाली पेट क्यों जाना है वो आपको भी पता है कि खाली पेट बेसिकली 2 टेस्ट के लिए जाना पड़ता है। वो है आपका ब्लड टेस्ट एंड यूरिन टेस्ट। ठीक है। ब्लड टेस्ट एंड यूरिन टेस्ट, दिस 2 टेस्ट आर वेरी इंपॉर्टेंट। वो एम्प्टी स्टोमक में ही होता है। ठीक है, खाली पेट ही होता है। यूरिन टेस्ट में बेसिकली आपका शुगर टेस्ट किया जाता है। सो फ्रेंड्स, कैंडिडेट ने मुझे जैसे बताया कि ब्लड टेस्ट एंड यूरिन टेस्ट सारे कैंडिडेट्स का अच्छे से हुआ था। ठीक है, इसमें कोई किसी को प्रॉब्लम नहीं हुआ था, सब ने अच्छे से दिया। एंड फ्रेंड, ब्लड टेस्ट एंड यूरिन टेस्ट होने के बाद आपका कुछ देर थोड़ा रेस्ट लिया गया। एंड फ्रेंड्स, उस दौरान जितने भी आपको टाइम मिलते हैं, मे बी हाफ एन आवर है, जो भी टाइम मिलता है, आप प्लीज़ रेस्ट मत कीजिए। आप जाके कुछ खा लीजिए, क्योंकि मेडिकल टेस्ट पूरा दिन भर चलेगा। ठीक है, दिन भर भी चल सकता है, उसके बाद दिन भी शिफ्ट हो सकता है। सो फ्रेंड्स, आप प्लीज़ जाके कुछ खा लीजिएगा, सो दैट आपका पेट खाली ना हो, क्योंकि यहाँ उसके बाद जो टेस्ट होंगे वो काफ़ी और ज़्यादा टेस्ट होंगे। सो फ्रेंड्स, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ। आप प्लीज़ ब्रेकफास्ट कर लीजिए, सो दैट आपका तबीयत सही रहे। ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स आ जाते हैं तीसरे टेस्ट में, जिसका एक्सरे ऑफ चेस्ट हुआ। चेस्ट का पूरा एक्सरे किया गया। ठीक है, चेस्ट का पूरा एक्सरे किया गया। आपका चेस्ट में जो भी रिब केज है, आपका जितने भी बोन्स है चेस्ट में, उसको अच्छे से देखा गया डॉक्टर के द्वारा। ठीक है। सो फ्रेंड्स, एक्सरे भी यहाँ पर सबका अच्छे से हुआ, किसी का कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। उसके बाद फ्रेंड्स आ जाते ईसीजी टेस्ट। ठीक है, ईसीजी टेस्ट काफ़ी इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि इंटरनल ऑर्गन्स जो भी है बॉडी के इंटरनल पार्ट्स, तो इसमें क्या होता है कि इक्विपमेंट के द्वारा आपका जो लेग्स है, 2 लेग्स है, हैंड्स है, फिर आपका चेस्ट है, इन सब पोर्शन में इंस्ट्रूमेंट के द्वारा आपका चेक किया जाता है, रीडिंग लिया जाता है। ठीक है, तो उसमें भी सारे का अच्छे से हुआ, नॉर्मल सबका हुआ, जिसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं है। काफ़ी नॉर्मल टेस्ट है फ्रेंड्स, ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं है किसी का भी। ठीक है। सो फ्रेंड्स, ये चारों टेस्ट होने के बाद जो कि आपका उसके बाद मोस्ट इम्पॉर्टेंट टेस्ट आता है, वो आता है विज़न टेस्ट। ठीक है, सबको पता है कि खासकर एलपी के लिए, आरआरबी एलपी में जो भी A1 कैटेगरी जो टेस्ट होता है, जिसमें विज़न काफ़ी इम्पोर्टेंट टेस्ट होता है फ्रेंड्स। तो विज़न में A1 कैटेगरी होता है 6/6। तो फ्रेंड्स, इसमें इस आरआरबी बिलासपुर में 6/6 भी पढ़ाया गया। एंड कहीं कहीं हॉस्पिटल में फ्रेंड्स 6/5 भी रीडिंग कराया गया। तो घबराने वाली बात नहीं है कि 6/5 क्यों पढ़ाया गया। तो फ्रेंड्स, 6/6 6/5 यदि कोई पढ़ ले तो 6/6 ऑटोमेटिकली पढ़ लेता है। ठीक है, ऐसा कोई बात नहीं है कि 6/5 ही पढ़ना है। 6/6 आपका इंपॉर्टेंट है। A1 कैटेगरी में 6/6 होती है, तो 6/6 आपको पढ़ना है। ठीक है,
इतना होने के बाद फ्रेंड्स उसके बाद पहला जो टेस्ट आता है वो डिस्टेंट विज़न टेस्ट है। डिस्टेंट विज़न टेस्ट में आपको 6 मीटर के डिस्टेंस में आपको बैठाया गया और एक बॉक्स आगे रखा हुआ था 6 मीटर के डिस्टेंस में, जिसमें अल्फ़ाबेट्स लिखा हुआ था। तो उस अल्फ़ाबेट्स को आपको पढ़ना था एंड अल्फ़ाबेट्स पढ़ने के बाद फिर फ्रेंड्स लैंडलॉर्ड्स चार्ट दिखाया गया, जिसको कटिंग फेस सी चार्ट बोलते हैं। लाइक इस तरह से लाइक फ्रेंड्स इस तरह से देख सकते हैं, कटिंग फेस सी चार्ट बोलते हैं इसको, ठीक है। लाइक किस तरफ से सी कटा हुआ है, किस तरफ से सी कट किया गया है। लेफ़्ट है तो लेफ़्ट, राइट है तो राइट, अप है तो अप, डाउन है तो डाउन। जैसे कि इसमें मैंने राइट में कट किया हुआ सी है, तो आपको बताना है कि राइट की तरफ सी कट किया गया। ये भी डिस्टेंट विज़न के अंतर्गत आती है, ठीक है, जो कि 6 मीटर के डिस्टेंस से आपको पढ़ाया जाएगा, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स आ जाते हैं नियर विज़न टेस्ट आपका हुआ था। नियर विज़न टेस्ट में क्या होता है कि आपको एक बुक दिया जाता है, ठीक है, उसमें स्मॉल लेटर में कुछ लिखा रहता है, आपको चश्मे के द्वारा उसको पढ़ना है, ठीक है। एक चश्मा दिया रहता है, कुछ थोड़ा उसमें थोड़ा धुंधला टाइप का दिखेगा आपको, लेकिन आपको उसमें अच्छे से पढ़ना है। जिसका विज़न टेस्ट अच्छा गया, जिसका डिस्टेंट विज़न टेस्ट अच्छा गया, उसका ऑटोमेटिकली वो भी अच्छे से जाएगा, ठीक है। तो इस बात का ध्यान आपको रखना है फ्रेंड्स। डिस्टेंट विज़न और नियर विज़न टेस्ट होने के बाद आपका जो उसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट टेस्ट आती है, वो है कलर विज़न टेस्ट, या तो कलर ब्लाइंडनेस टेस्ट बोल दीजिए, या कलर विज़न टेस्ट, या तो ECRI टेस्ट भी बोलते हैं इसको मेडिकल टर्म में, ठीक है। ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है फ्रेंड्स। सारे जितने भी आपके पोस्ट होते हैं रेलवे में, मैक्सिमम 95% पोस्ट में कलर ब्लाइंडनेस काफ़ी इम्पोर्टेंट होती है। इवन टेक्नीशियन का जो अभी मेडिकल हो रहा है, उनका भी कलर ब्लाइंडनेस टेस्ट काफ़ी इम्पोर्टेंट होती है, ठीक है। जितने भी कैटेगरी है, B1 B2 A1 A2, ये भी C1 C2 में कलर ब्लाइंडनेस इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट, बट B1 B2 जो भी मैक्सिमम टेक्नीशियन कैटेगरी में कलर ब्लाइंडनेस होती है, ठीक है। तो कलर ब्लाइंडनेस काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। विज़न टेस्ट, डिस्टेंट विज़न टेस्ट और कलर ब्लाइंडनेस में यदि आपको कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप प्लीज़ मेरे वीडियो जाके देख लीजिए। मैंने एक अलग से एक वीडियो बनाया जिसमें आपको पता चल जाएगा कि आपको कैसे फेस करना है, ठीक है। तो आप वो उस वीडियो को देखिए, आपको ज़रूर हेल्प होगा। तो कलर विज़न टेस्ट में बेसिकली आपको एक बुक दिया जाता है, उस बुक में कुछ नंबर्स लिखे रहते हैं, लाइक 35 75 85, ठीक है, 87। तो इस सारे नंबर्स को आपको पढ़ना है, ठीक है। और आपको पता होगा, उसके लिए भी मैंने एक वीडियो बना, प्लीज़ जाके देखिए उस वीडियो को, ठीक है। एंड फ्रेंड्स, जिसमें नंबर्स नहीं लिखा है उसमें क्या होगा कि आपको एक पेपर स्ट्रिप दिया जाएगा, और फिर उस पेपर स्ट्रिप के द्वारा आपको ऐसे दिखाना है कि किस तरफ कर्व गया है, ठीक है। ये भी आपको अच्छे से बताना है। एंड फ्रेंड उसके बाद आ जाता है नाइट विज़न टेस्ट। नाइट विज़न टेस्ट में क्या होता है, आपको एक डार्क रूम में लिया जाता है। उस डार्क रूम में आपको बैठा के उसमें एक इक्विपमेंट से क्या होता है, एक इंस्ट्रूमेंट से आपका कुछ रेज ऑफ लाइट आता है, एक लाइट की किरण आती है, ठीक है, रेज ऑफ लाइट आती है। उस रेज ऑफ लाइट को आपको पहचानना है कि कौन सा कलर का है। इट कैन बी ग्रीन, वो ग्रीन हो सकता है, वो रेड हो सकता है, वो येलो भी हो सकता है। तो इस तीनों लाइट को आपको अच्छे से पहचानना, ठीक है। और एक चीज़ और इम्पोर्टेंट बात बता दो, और कोई कलर नहीं होगा, ठीक है। ये मत सोचिए कि ब्लू भी हो सकता है, या तो फिर ऑरेंज हो सकता है, या तो फिर कुछ और कलर हो सकता है, ऐसा कोई बिल्कुल नहीं। यही 3 कलर होगा। तो इसी 3 कलर को अच्छे से देखिएगा और आप रिस्पॉन्ड कीजिएगा, ठीक है। ये होने के बाद फ्रेंड्स अब आते हैं, चलिए उसके बाद जो टेस्ट है फ्रेंड्स, उसके बाद ब्लड प्रेशर टेस्ट है। ब्लड प्रेशर टेस्ट में भी आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आप प्लीज़ कूल रहिए, शांत रहिए, ज़्यादा किसी से बात मत कीजिए, टेंशन नहीं लीजिए, ठीक है। क्या चल रहा है क्या नहीं, इतना ज़्यादा मत सोचिए, आप प्लीज़ शांत रहिएगा, तो आपका ब्लड प्रेशर टेस्ट भी काफ़ी आसानी से होगा, ठीक है। नॉर्मल कैंडिडेट का भी फ्रेंड्स रीडिंग में ऊपर नीचे होता है, बस कारण यही है कि वो ज़्यादा सोचते वहाँ जाके, या ज़्यादा नर्वस होते, टेंशन रहते, या ज़्यादा बातचीत करते, जिसकी वजह से उनका रीडिंग में ऊपर नीचे होता है। जिस कैंडिडेट से मैंने बात किया, उस कैंडिडेट का बोलना था कि किसी कैंडिडेट का 120/75 भी आया था, 120/70 भी आया था, 120/80 भी आया था, 120/90 भी आया था। फ्रेंड्स 120/80 नॉर्मल है, आपको पता होना चाहिए। तो जो +-5 या +-10 का जो डिफरेंस है, वो बस इसी कारण आया कि कैंडिडेट्स काफ़ी सोच रहे थे, नर्वस हो रहे थे, जिसके बाद, ठीक है। इस बात का आप ध्यान रखिएगा ब्लड प्रेशर टेस्ट में। उसके बाद फ्रेंड्स आ जाते हैं हाइड्रोसिल टेस्ट। हाइड्रोसिल टेस्ट में यहाँ पर फ्रेंड्स नॉर्मली आपका
जो पैंट है उसको उतारा गया एंड आपका अंडरवेयर नहीं उतारा गया, जो हॉस्पिटल में इनका हुआ था। ठीक है, तो ऊपर से आपका देखा गया नॉर्मली, ऐसा कोई इसमें ये नहीं था कि पूरा ओपन कराया गया। तो उस बात का भी आप ध्यान रखिएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। नॉर्मली ये हाइड्रोसिल टेस्ट हुआ, हर्निया टेस्ट एंड पाइल टेस्ट ये भी नॉर्मली हुआ। पाइल टेस्ट में तो आपको पता है कि वो पूरा ओपन किया जाता है, लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर ओपन नहीं किया गया था, यहाँ से सिर्फ दूर से ही देखा गया था। तो फ्रेंड्स हाइड्रोसिल टेस्ट, हर्निया टेस्ट एंड पाइल टेस्ट ये भी काफ़ी नॉर्मली हुआ था। आपको बिल्कुल चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि क्या हो रहा है, नॉर्मली सब टेस्ट हो रहा है। ठीक है, तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए, कमेंट कीजिए। आपके जो भी डाउट्स हैं मैं आपके डाउट्स को अच्छे से पढ़ूंगा एंड आपका रिप्लाई भी दूंगा। सो फ्रेंड्स थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो एंड प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। ठीक है, एंड मेरे आने वाले वीडियो के लिए आप प्लीज़ नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो, थैंक यू।